हेलो एंड यू वॉचिंग क्लैपट्रैप, यू आर बैक अगेन। टाइल सॉल्यूशन की बात करेंगे। टाइल परचेज करना अपने आप में बहुत लेंथी एंड डिफिकल्ट प्रोसेस है, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल होते हैं, बहुत सारे डिजाइंस अवेलेबल होते हैं, लेकिन अब नहीं, क्योंकि एक ऐसा स्टोर है जहां पे आपको हैंड पिक टाइल्स मिल जाएंगे। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हेलो संजीव सर, हाउ आर यू? आई एम डूइंग फैंटास्टिक, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट फॉर आस्किंग एंड वेलकम टू क्लैपट्रैप। थैंक यू सो मच सर। एंड वी वुड लाइक टू डिफाइन यू एज अ पर्सन as a flag bearer of creativity when it comes to the tile industry. We're going to talk about it, every single detail, why we tagged you by this name. We'll talk about it. We'll take the basic information about first, the name of the store and what all we deal into. Thank you, sir. It means a lot coming this from you. My pleasure. I'm very glad. So basically, our store name is Versatile. Mm-hmm. We are currently dealing in, I think, all type of sizes and all type of tiles. And our store is situated in Jaipur. Okay. And in Jaipur, it is near New Atish Market. New Atish Market is a hub of tiles in Jaipur. All right. Yes. Done. Why we called you as the pioneer, the magnet, the baron, and the flag bearer? Okay. Because your store is totally different. Trust me, I've been going to a lot of stores. I mean, we have been visiting as a buyer, or maybe as a video production company. We have been going to a lot of places. But the kind of collection you have, nobody else has it. Thank you so much. Okay. So would you like to unveil that secret? How do you make this happen? So basically what I have seen in like most of the tile showrooms, you get like one or two companies. Okay. So like most of the tile dealers are stuck with one or two, or like maximum three companies. Okay. So we are not doing that. So we have around 30 to 35 companies in which we handpick each and every tile. We are not stuck, like if we are doing if we are dealing in a particular company, so we don't display or we don't stock each and every tile. We only handpick some selective tiles which we think that they will be good for the clients for. Okay, so no more random buying. You don't go randomly and pick out everything that is available, you know, in the factories and the brand. Right. You make sure that everything is very close to your taste, right? Okay. Taste is like your taste you follow, or the kind of trend going on in the market? So basically, I think I like my taste, but I think we follow mostly the trend which is going on. And I think... Because you are updated with the market. Right, right. So we try to stay updated. Okay. And we follow the trend, or we sometimes we make the trend. All right. I think this kind of boutique, we call it as. Right. It's kind of a jewelry store. It's like a boutique where you have selected. You can call it a tile studio. It's a studio. Studio, exactly. Right. So you don't have to run from pillar to post, one store to another store. You can come here and you can find all those selected, handpicked, filtered, yes, premium segment tiles, right? Correct. So we'll talk about the basics now. Sure. And we'll start with this. What are the sizes we have with us? So basically, we have tiles starting from 8 by 8 inches to 8 by 4 feet. So it's 8 inches by 8 inches. Yes. Okay. So it's a huge variety. We have 8 by 8 inches, 6 by 6, even 6 by 6 inches. We have. All right. Then 1 by 1, 2 by 2, okay, 2 by 4. And then 800 by 1600, 1200 by 1600, which is 6 by 4, then 8 by 4. So we have a wide variety of tiles. Cool. Time to start exploring now. Sure. We'll start randomly, or maybe from the smaller size towards the larger size, whatever suits you. Yes, sure. Right? Okay. Okay. All right. Time to start now. Rhythm is waiting for us. Rhythm, so we'll start now. Sure, sir. फर्स्ट कैटेगरी कौन सा है जो हम स्टार्ट करें? सर, फर्स्ट हमारा सबसे बेसिक कैटेगरी है, मतलब जो सबसे बेसिक साइज है 2x4। ओके। 2x4 में आई थिंक हमारे पास अराउंड 300 to 400 शेड्स। अच्छा। Okay. आज मैं आपको सारे तो नहीं दिखा पाऊंगा, मैं अपना सबसे एक्सक्लूसिव 2x4 सीरीज आपको दिखाऊंगा, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं एंडलेस सीरीज। ऑलराइट। सो बेसिकली हमारी जो भी नॉर्मल कोई भी टाइल आती है वो रैंडम पैटर्न आता है उसमें, जैसे एक टाइल दूसरे पैटर्न की आएगी, फिर दूसरे में अलग तरीके की लाइंस आएगी जी, बट इन दिस केस मार्बल की तरह इसमें पूरी लाइंस मैच होते हुए चलेगी, ओके, बोथ हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली। सो अब आप दूर से देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये 8x4 की एक टाइल है, एग्जैक्टली, बिल्कुल सीमलेस है, जबकि ये 4 टाइल्स हैं 2x4 की। अच्छा। सो ये बिल्कुल मार्बल की तरह फ्लॉलेस और पूरा एंडलेस डिजाइन इसमें पैटर्न चलता है, ठीक है।
ये टाइल्स हों या पिछले आगे वाली टाइल्स जो हम आगे देखेंगे वो सारे वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों कहीं बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अब जैसे आप ये देखेंगे तो इसमें आप देखिए इसमें आपको कहीं जॉइंट ही नहीं दिखेगा। हाँ मुझे लगा सिंगल पीस है राइट। But these are 2x4. These are 2x4, but it will look like a marble only because okay. सारे joints match होंगे। ठीक है। Whenever you think it is relevant, please mention the price, so we'll get sure. So basically, पूरी endless series हमारी जो 2x4 है, वो basically 85 rupees per square feet. Per square feet में। Oh, okay, yes. okay. ठीक है, done. You go to the next one now. Sure. Or this is very good. What is this? This is like stone. Basically, this is again onyx. Uh-huh. So very nice, very beautiful patterns are created. But this is has got a veins match हो रहा है इसमें। इसमें भी veins match होगा। ये हम जो पूरी series देख रहे हैं सब में veins match होते हैं। जिसको आप बोलते हैं running pattern। Endless pattern बोलते हैं। Endless pattern। एक चीज हम देख रहे थे यहाँ पे ना एक barcode जैसे लगे हुए हैं। हर एक tiles के ऊपर ये क्या है? What is this? सब basically हमने यहाँ पे हमारी जितनी भी टाइल्स हैं मोस्ट ऑफ द टाइल्स पे हमने बारकोड्स लगाए हैं इसके 3D के लिए। हमने हर टाइल का एक 3D पैटर्न डाला हुआ है। अच्छा। तो अगर जैसे क्लाइंट को ये टाइल पसंद आ रही है और वो बोलता है कि मेरे को इसका 3D देखना है, फिर उसको इमेजिन करना है उसके वॉशरूम या फिर कहीं पे कैसे लगेगी, सो उसको जस्ट इस बारकोड को ऐसे स्कैन करना है, कैमरा ऑन करके उसको स्कैन करना है और हैंड टू हैंड उसका पूरा 360 व्यू उसको उसी टाइल का मिल जाता है। अच्छा, ये बारकोड सारे टाइल्स में लगे हुए हैं जितने मोस्ट ऑफ सब टाइल्स में हमने ये लगा रखा है। ओके। और अगर कोई क्लाइंट को जैसे कोई टाइल पसंद आ रही है और वो ऑलमोस्ट उसको फाइनल कर चुका है, हमारी डील डन हो चुकी है, तो हम उसको कोई भी पर्टिकुलर टाइल का भी उसको हम एक 3D व्यू पूरा बना के दे देते हैं। अच्छा, एक कस्टमाइज करके भी आप बना के दे देंगे अगर बाय चांस वो QR कोड में नहीं है तो। बाय चांस अगर वो नहीं है तो राइट। ठीक है, दिस इज द नेक्स्ट वन नाउ। ये ग्रे है और ये कौन सा स्टोन से इंस्पायर्ड है? ये भी कोई मैंने देखा है कोई स्टोन से ये ना, ये भी है ना कुछ ये है? Actually, sir, ये सब टाइल्स के अपने अलग अलग पैटर्न्स होते अच्छा, हैं। अच्छा, अपने कैरेक्टरिस्टिक्स सब के अपने हैं। ओके, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट देखेंगे अभी हम। ये जैसे आप बोल सकते हैं वर्साचे एक जो स्टोन आता है। करेक्ट करेक्ट, वर्साचे से इंस्पायर्ड है ये। ठीक है, दिस वन इज आवर सतवारियो। ओके, most common, राइट, दिस इज वेरी वेरी कॉमन क्योंकि लेमिनेट्स में भी आ गए हैं। बिल्कुल बिल्कुल, दिस हैज बिकम वेरी पॉपुलर। ऑल राइट, क्रिएट ये आपने दिखाते जाइए, हम कुछ क्रिएटिव टिप ले लेंगे क्योंकि ये फ्लोरिंग एंड वर्टिकल दोनों के लिए। बिल्कुल, तो आप चाहें तो इनको कॉम्बिनेशन में भी यूज कर सकते हैं ना। अगर इसमें हम ये रिकमेंड नहीं करते कि आप इसको कॉम्बिनेशन में यूज फ्लोरिंग पे नहीं कर सकते है ना? नहीं, वॉशरूम फ्लोर पे नहीं कर सकते इसको आप। बाकी अगर मैं इसको अगर स्टाइल को अभी फ्लोर पे रख दूंगा हम दोनों इसमें ढूंढ नहीं पाएंगे जॉइंट कहाँ पे। अच्छा, अभी तो ये थोड़ा टेपर्ड उसमें इसलिए हमें थोड़े बहुत जॉइंट दिख रहे हैं, सो इसे अगर हम कोई भी नॉर्मल फ्लोरिंग में दिखाएंगे तो बिल्कुल सीमलेस आपको फील देगा। ओके, और वॉशरूम में हम ये एडवाइस करते हैं कि अगर आप इसको वॉल पे लगा रहे हैं तो आप इसके साथ फिर और कुछ नहीं लगाएं। ठीक है, क्योंकि फिर उसका वो पूरा ब्रेक हो जाता है पैटर्न। राइट, अनलेस यू वांट टू गो फॉर गोल्ड प्रोफाइल और ऐसा कुछ लगाना। हाँ, बट वो इसमें प्रोफाइल नहीं हम लगता। नहीं सजेस्ट करते लगाने के लिए क्योंकि इसके अगर बीच पर प्रोफाइल लग जाएगा तो जॉइंट पूरा ब्रेक हो जाएगा। ओह, ओके ओके, ठीक है, डन। लेकिन हमारे पास बाकी कई काफी सारे टाइल्स हैं जिनमें लग जाते हैं प्रोफाइल। इसके अलावा हम कोई भी नॉर्मल टाइल्स के अंदर हम कुछ भी प्रोफाइल, टी प्रोफाइल, यू प्रोफाइल, एस प्रोफाइल, हम कुछ भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, डन। वी गो टू द नेक्स्ट वन नाउ। श्योर सर। नाउ वी वांट टू चेक आउट सम मोर टाइल्स। श्योर। बिफोर दैट वी हैव अ स्मॉल रिक्वेस्ट टू प्लेस, काइंडली गिव अस ऑल दीज QR कोड्स, वो हम अपने वीडियो के एंड में लास्ट में लाइक ए स्लाइड शो लगा देंगे सो पीपल कैन एक्चुअली एंजॉय दिस। वेरी श्योर, इट्स अ वेरी टेक्निकल वे ऑफ लुकिंग योर ओन वॉशरूम, राइट? श्योर। ठीक है, बिल्कुल। हाउ मेनी ऑफ देम विल बी देयर, कितने सारे होंगे QR कोड? आई थिंक सर QR कोड्स आई हैव अराउंड 15 टू 20 राइट नाउ, जो मेरे पास अभी PDF है मैं आपको वो अभी शेयर कर दूंगा। ठीक है, डन। राइट, नाउ वी गोइंग टू चेक आउट सम मोर टाइल्स, राइट? श्योर। ओके रिदम, सो विल स्टार्ट नाउ। ये क्या साइज है? ये सर हमारा साइज है 5.5-2.5, जो अभी फ्लोरिंग में सबसे ज्यादा ये यूज हो रहा है। ओके, हाँ जी सर। ठीक है, ये हमारा ग्रे कलर में, ये अरमानी ग्रे जो सर इटालियन मार्बल आता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला देखते हैं अभी हम। ओके, ये कौन सा है? ये सर बोटोचिनो। ओ, जो हम मार्बल में देखा मार्बल करते में, हैं। बिल्कुल सर, ये वही चीज़ डिट्टो एकदम। ओके, थोड़ा क्लोजली देखते हैं, आप मुझे नाम बताते जाइए। ठीक है, अगला देखते हैं, ये भी बोटोचिनो जैसा ही है। ये भी सर बेसिकली सारे इटालियन पैटर्न्स में ही 5.5-2.5 ज्यादा चलता है जी, क्योंकि ये फ्लोर पे आई थिंक ज्यादा यूज होता है। अच्छा, और इसका लगने के बाद इसका फील बिल्कुल आपको ऐसा आएगा कि आपने प्योर इटालियन मार्बल लगाया। ओके, ठीक है, ये अगला है हमारा। व्हाट इज द नेम ऑफ दिस वन?
इसका सर इसका नाम है मायरा बेज. ओके ठीक है. एंड साइज प्लीज रिपीट एक बार फिर से साइज बता दें. बेसिकली सवा पाँच ढाई साइज है ये और इसका एमएम में 800x1600 एमएम साइज है. ठीक है नेक्स्ट देखते हैं. 32x64 इंचेस जी. ठीक है. कोई टाइल ऐसा होता है कि हाइपोथेटिकली इफ आई लाइक दिस टाइल देन आई वांट इट इन 4mm और मे बी लेस स्लिमर एंड थिकर इज इट पॉसिबल टू गेट. नो ये बेसिक थिकनेस में आता है सर 9mm व्हिच इज सफिशिएंट फॉर एनीवेयर एक्सेप्ट पार्किंग्स और जहां पे कार चलती है उसके अलावा स्पेसेस के लिए. ओके जहां पे ज्यादा हैवी फुटफॉल भी अगर मॉल्स और सब में भी आप ये आराम से लगा सकते हैं. अच्छा ठीक है नेक्स्ट देखते हैं अभी हम. ये क्या नाम है इसका? इसका नाम है We'll check that out. इसका मैं को देखना पड़ेगा. जी ठीक है. नेक्स्ट वन टाइल्स के जो नाम है वो थोड़े से डिफिकल्ट होते हैं. इतने सारे वैरायटी है आई कैन इमेजिन. ओके दिस इज नाइस वेरी नाइस ग्रे वन राइट ग्रे. ओके ठीक है विल सी द नेक्स्ट वन. ओके दिस इज लिटिल लार्जर देन द प्रीवियस वन या सेम साइज है? सेम साइज सर. बेसिकली हमने सब टाइल्स का मोस्टली टू पीसेस लगाए हैं. अच्छा सो जिससे एक क्लाइंट को आइडिया लग सके कि उसको एक बेटर व्यू आ जाए. जैसे आप देखें यहाँ पे जॉइंट है जी. सो ये टू टाइल्स है. ओके ठीक है नेक्स्ट देखते हैं अभी हम. जनरली एक बॉक्स में टाइल्स जनरली बॉक्स में आते हैं राइट. तो अभी एक बॉक्स में दो टाइल आते हैं कि चार टाइल्स? सर जैसे ये जो बिग साइजेज है इसके अंदर सब में मोस्टली टू पीसेज आते हैं पर बॉक्स. ओके ठीक है. दिस इज़ वेरी नाइस फॉर कैफे एरियाज है ना. यहाँ पे थोड़ा सा आप रॉ फिनिश रखते हैं. नेक्स्ट दिखाइए अगला देखते हैं. ओह दे ऑल आर इंस्पायर्ड बाय नेचर है ना. सब सब इंस्पायर्ड बाय नेचर है. ये बेसिकली कार्विंग फिनिश है. अभी हम जो देख रहे हैं इसमें जो लाइंस हैं बेसिकली जो फिनिश होती है मैट होती है. जो लाइंस हैं ये अलग से शाइन करती है. ओके और हमेशा हम बात करते हैं. नेक्स्ट दिखा दीजिए आप. और हम हमेशा बात करते हैं कि जिनके पैटर्न थोड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं. अगला देखते हैं. जब हम बहुत स्ट्रॉन्ग लाइंस के दिखाते हैं तो वो फीचर वॉल बनाने के लिए बड़े अच्छे होते हैं. मतलब बाथरूम में आप मिरर के पीछे बिल्कुल उसको हाईलाइट की तरह अच्छे से कर सकते हैं. राइट दिस इज आल्सो वेरी नाइस. ये भी बहुत अच्छा है. फ्लोरिंग वर्टिकल हर पार्ट के लिए अच्छा है. हाँ आप इसको कहीं पे भी सर इसको कहीं पे भी आप यूज कर सकते हैं. इसमें से कौन सा ऐसा है जो फुल बॉडी होगा? इसमें सर बेसिकली सारे विट्रीफाइड आते हैं और फुल बॉडी में कोई भी डिजाइन अभी ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं आई है कि कोई भी डिजाइन आ जाए. जो फुल बॉडी जो आएगी वो आपकी मोस्टली सब प्लेन कलर्स आते हैं. ठीक है तो और वैसे भी फुल बॉडी है तो वो किचन काउंटर के अलावा और शायद भी कहीं इस्तेमाल होते हैं. हाँ मतलब वो फुल बॉडी बेसिकली जब आपको कहीं मोल्ड करना हो या फिर कोई बहुत हैवी फुटफॉल एरिया हो क्योंकि वो थ्रू एंड थ्रू होमोजेनियस स्टाइल होती है. ओके तो वो हमारे को बेसिकली फ्लोरिंग या वॉशरूम्स के लिए उसकी जरूरत नहीं पड़ती है. डन. नेक्स्ट देखते हैं अभी हम. एक दो चीजें हैं जो हम जानेंगे टाइल्स के बारे में आपसे. एंटी स्किड है मोस्ट ऑफ द टाइल्स. सर जो मैट है वो वैसे भी एंटी स्किड ही होता है हमेशा जी. और जो ग्लॉस भी है उसको आप घर पे भी अगर कहीं पे भी आप एक्सेप्ट ऑफ वॉशरूम फ्लोर आप कहीं पे भी यूज करें तो वो ऐसा स्लिपरी नहीं रहता है. ठीक है नेक्स्ट देखते हैं. और नेक्स्ट देखते हैं अभी चले. ये थोड़ा सा डार्क बेज में है ना. ये उसी जो हमने इससे पहले डिजाइन देखा उसका ही एक डार्क है. सो आप इसको कॉन्ट्रास्ट में भी अच्छा डुअल टोन में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं. ठीक है एंड दिस इज वेरी क्लोज टू सतवारियो. वेरी वेरी क्लोज टू सतवारियो. वेरी नाइस बट इसमें ना थोड़ा शीन है सतवारियो के साथ साथ. हाँ इसमें ये जो इसको हम कार्विंग बोलते हैं जी ये थोड़ा शीन है इसमें. ओके ये जो लाइंस है वो अलग से भी थोड़ा शाइन करेगी. ऑलराइट सो स्टार्टिंग विद द अनदर सेक्शन. ऑलराइट एक पीछे वाला हम एक बार देख लेते हैं. पीछे जो था वो ऑनिक्स का पैटर्न पे था. पीछे वाला देख लेते हैं एक बार. हम How to use this? So basically onyx जो हमारा मार्बल आता है उसके ही पैटर्न के ऊपर ये टाइल बनी है. अच्छा सो onyx हमारे आप इसको वॉशरूम्स में भी यूज़ कर सकते हैं वॉल्स पे. एंड अगर आपको अपने फ्लोरिंग पे यूज़ करना है कहीं पे भी घर की आप उसको फ्लोरिंग पे भी काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं. ओके जनरली लोग इनको सिंगल पैटर्न्स में इस्तेमाल कर रहे हैं. People do not try to match it with other patterns. No. आजकल वैसे भी हमारे जो ट्रेंड चल रहे हैं वो बेसिकली सिमिलर टाइल के ही चल रहे हैं. मतलब उसमें लोग ज्यादा टाइल्स को मिक्स नहीं करते. अच्छा सिंगल टाइल में चलते हैं. और मेरे को भी यही लगता है कि अगर हम एक टाइल में चलेंगे तो उसका लुक ज्यादा बेटर आता है. ठीक है नेक्स्ट देखते हैं अगला दिखाई. और सिंगल टाइल से आपके बाथरूम में जो स्पेस है वो थोड़ा बड़ा लगता है. एग्जैक्टली ठीक है अनलेस दे आर एक्सट्रीमली बिजी लाइक दिस वन एंड द नेक्स्ट वन. इसमें आप जैसे कोई आप इसको आप कंट्रास्ट में भी जैसे कुछ ब्राउन या कुछ भी यूज कर सकते हैं इस टाइप. अच्छा प्लेन यूज कर सकते हैं इसमें है ना. ठीक है और जब आप इनको अपना बेसिन का वैनिटी के प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल कर रहे हैं
तो बेसिन वैनिटी जनरली अब कलरफुल भी आने लगी है, राइट राइट राइट, तो आप ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट कर सकते हैं. नेक्स्ट देखते हैं. ओके, दिस इज द नेक्स्ट वन. हाँ, ये ब्रेशिया है. इसमें ये बुक मैच भी है, जैसे आप देख रहे हैं नीचे जी, से पूरा डायमंड बनता है ब्रेशिया में. ओके, यस, ठीक है. ये हमने डबल पैटर्न में लगाया हुआ है इनको. ये हमने सारे कॉन्ट्रास्ट दिखाने के लिए, कि अगर किसी को डुअल टोन में अपना वॉशरूम बनाना है तो वो इस तरीके से बना सकते. ठीक है. दिस हैज अ लिटिल बिट ऑफ ऑनिक्स फीलिंग. यस, ये अगेन अभी ऑनिक्स काफी इन है, तो इसमें पिंक, ब्लू, ग्रीन, काफी अलग अलग तरह के ऑनिक्स काफी चल रहे हैं. वेरी नाइस, बहुत अच्छा है ये. And this one is again Bottuccino. Bottuccino, right? ठीक है. This one is again onyx with Armani brown. Very beautiful. This one is very nice, huh? This one. इसका reason ये बताइए मुझे कि इसका कैसे match होगा? Suppose there are two of them together. Basically इसमें random tiles आएगी, so the lines won't match. But इसकी जो randomness है वही इसकी beauty है. अच्छा, this is very nice. It's like very very real. जैसे wood का नहीं होता है. Exactly. Like a fossil of wood, है ना? Right. वैसा कुछ है ये. And there's a little olive green beige. The onyx feel also. Okay, very nice. वो बहुत अच्छा था. Right. है ना? ठीक है. We go to the next one now. अगला देखते हैं अभी हम. और बहुत strong pattern के read कर रहा था. वो बहुत अच्छा था ये. Right. है ना? ये again हमारा white onyx में भी. अच्छा. Design है. Okay. ये भी मुझे लगता है काफी spacious दिखाएगा. हाँ, ये काफी हमेशा आपको ऐसे single color काफी अच्छा feel और काफी बड़ा feel होता है. जगह. जी. नेक्स्ट देखते हैं अभी हम. ओके, एंड दिस इज अनदर वन. ये पूरा जैसे इट्स लाइक अ ग्लोब पैटर्न इज क्रिएटेड, राइट राइट. नेक्स्ट वन, अगला देखते हैं अभी हम. ये ब्राउन में है, कॉफी ब्राउन में. ये ब्राउन. ओके, इसके हमने ओरिजिनल मार्बल भी देखे हैं. हाँ, इसका सेम आप देखेंगे, ओरिजिनल मार्बल भी आता है. जी. वी गो टू द नेक्स्ट वन नाउ. अगला देखते हैं. और ये थोड़ा सा बिजी पैटर्न है. ये एक्चुअली मार्बल आता है अमेज़नाइट. अमेज़नाइट एक मार्बल आता है, उसके पैटर्न के ऊपर ये टाइल बनी है. अच्छा, ठीक है. थोड़ा बिजी है तो इसको यूज करते समय थोड़ा केयरफुल रहें. नेक्स्ट देखो, आपको हाईलाइट वॉल पे यूज कर सकते हैं. हाँ, लिमिटेड पोर्शन में ही यूज करना है इसको. विल स्पेंड सम टाइम ऑन दिस. यस, सो बेसिकली दिस इज अ लवली टाइल. वेरी ब्यूटीफुल एंड माय फेवरेट आल्सो. इवन आई लाइक इट. वेरी नाइस. बेसिकली एक पैटागोनिया एक स्टोन आता है. ये उस पैटागोनिया जो स्टोन आता है उसके ही पैटर्न के ऊपर ये टाइल बनी है. अच्छा. और ये काफी अच्छा आपको मतलब स्टोन लुक भी देगी और मतलब बहुत अच्छा लुक आता है इसका, अगर आप वॉशरूम में इसको या फिर कहीं पे भी इसको आप यूज करें. वेरी ट्रू. वेरी वेरी ब्यूटीफुल. इज इट द सेम टाइल जिसको लोग फर्नीचर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइक अ ड्रॉप टेबल टॉप? हाँ, थोड़ा मतलब इसके अंदर आप, इसमें प्रॉब्लम ये है कि मोल्डिंग नहीं आ सकती. बट अगर आप इसके अंदर इसके एजेस पर अगर आप एक वुडन बिडिंग या कुछ ऐसा लगा के यूज करें तो बहुत अच्छा. बहुत अच्छा. अभी हमने दो तीन ऐसे स्टूडियो अपार्टमेंट्स, हमने दो तीन स्टूडियो अपार्टमेंट्स में भी ये चीज ट्राई करी थी अभी. अच्छा. सो उसमें हमने क्या किया, हमने ये टाइल इस साइज की टाइल या फिर 2x4 की टाइल एक वुडन बेस के ऊपर लगा के जी उस काउंटर पे उसको ले कर दिया और फिर चारों तरफ जैसे उसके एजेस दिखते हैं टाइल के हमेशा, तो हमने उसकी उस पर वुडन बिडिंग दे दी. Okay. मैं आपको फोटो शेयर करूंगा, बहुत बहुत अच्छा लगता है. I'm sure, I mean, I can visualize, right. It'll look marvelous. And also you can try SS का भी आप ट्राई कर सकते हैं. हाँ, बिल्कुल आप SS गोल्ड, रोज गोल्ड, क्रोम फिनिश, right, right. जो आपको पसंद हो. अगर हम ऐसे मार्बल का कोई काउंटर टॉप लेने जाएंगे तो आई थिंक हमें करीबन जो हमने पैटागोनिया का देखा था अराउंड 8 to 10,000 रुपीज स्क्वायर फीट का पड़ता है जी. और यहाँ पे हम इसको अराउंड 150 रुपीज में. अच्छा, ये अप्रोक्सीमेट आपने प्राइस बता दिया. अप्रोक्स प्राइस 150 पर स्क्वायर फीट के आसपास का ये है. नेक्स्ट देखते हैं अगला. ये टाइल दिस वाज गेटिंग ऑल माय आईज ऑन. अगला देख ले मीना जी, अगला दिखा दीजिए. और दिस कलर इज वेरी डिफरेंट है ना, राइट. सो हमने भी इसको फ्रंट में इसलिए लगाया है क्योंकि ये हमारे बहुत आर्किटेक्ट्स को ये टाइल पसंद आती है, बहुत डिफरेंट कलर है ये. ऑल राइट, जस्ट टेल मी इसका रैशनली यूज करना होगा विद ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट नैनो व्हाइट के साथ या ऐसा कुछ है? राइट, आप इसको कोई भी व्हाइट टाइल के साथ भी यूज कर सकते हैं. काउंटर्स आप इसमें अपने व्हाइट दे सकते हैं. राइट, बहुत अच्छा है इसका लुक. दिस इज वेरी नाइस. बहुत अच्छा है. वेरी ब्यूटीफुल. अप्रोक्सीमेट क्या प्राइस होगा इसका? इसका भी अप्रोक्स 150 रुपीज पर स्क्वायर फीट का. ओके, नॉट मच. ठीक है, एक नोशन बन रहा था, विल कम बैक टू यू. So when we were talking about designer tiles, we were talking about hand-picked tiles, selected, chosen ones, right? Right. Okay, means like Miss Universe, Miss World, Miss India, chosen ones, right? So I was presuming that there'll be, of course we spoke about it, that we said that they belong to the premium segment. Right. So invariably and subconsciously I was prepared to hear something very, very expensive. Right. But that's not actually.
No, basically these are like affordable tiles. So I think इसको मतलब कोई भी इंसान नॉर्मली इसको यूज कर सकता है. काफी एक्सपेंसिव टाइल्स भी नहीं है ये. और बहुत ज्यादा देखिए जो वॉशरूम्स के एरियाज होते हैं, पाउडर रूम है, वॉशरूम से उनमें वैसे भी बहुत ज्यादा स्पेस नहीं होता है, उसमें वैसे भी कम लगती है, तो स्प्रेड कम होता है. आई थिंक इसको कोई भी एक नॉर्मल इंसान इसको इजीली यूज कर सकता है इन टाइल्स को. ठीक है, आवर नेक्स्ट डेमो इज रेडी, विल गो देयर. ऑलराइट, सो वी कंटिन्यू द सेम साइज, राइट? दिस इज डिफरेंट. ये एक्चुअली हमारा 6x4 साइज है. अच्छा, 6x4 है. सो बेसिकली ये थोड़ा और बड़ा साइज हो गया. आपको इसलिए पता नहीं लग रहा बेसिकली क्योंकि उसमें भी वो बड़ी लग रही थी क्योंकि दो टाइल्स थी, बट ये सिंगल टाइल है. ओके, सी दिस इज व्हाट दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द रेस्ट ऑफ द स्टोर एंड दिस इज स्टोर. इतना सीमलेस है, राइट? आई डिड नॉट बी रियलाइज. मतलब वो वाले जो दो डबल टाइल्स आपने लगाए थे पहले, वो इतने अच्छे लगे हुए थे कि मुझे लगा कि उसमें आपको जॉइंट नहीं दिख रहा था. जॉइंट नहीं दिख रहा था. ठीक है, दिस इज वेरी नाइस. सिंगल साइज है, क्या साइज है? सो बेसिकली 6x4 है. ओके, 6x4 में हमने काफी लिमिटेड डिजाइन रखे हैं, बट हमारी जो स्पेशलिटी है वो ये है कि जैसे आप इसमें जो वेन्स दिख रहे हैं, इसमें ये वेन्स मैच होते हुए चलेगी जस्ट लाइक मार्बल. अच्छा, सो बेसिकली जब मैं दूसरी टाइल इसके ऊपर लगाऊंगा जी, या इसके हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली कैसे भी दूसरी टाइल लगाऊंगा, तो यहाँ से जो आप ये वेन दिख रहे हैं ये मैच होते हुए आगे चलेगा. अच्छा, ये वेन भी दूसरी टाइल में मैच हो जाएगी, ये वाली वेन भी मैच हो जाएगी. सो बेसिकली वो पूरा फ्लॉलेस आपको लगेगा. अच्छा, कितने फीट तक होगा ये? मतलब जहाँ तक आप टाइल लगाते जाएंगे वो मैच होते हुए जाएगा. हालांकि वर्टिकल में तो आपके पास एज इट इज यू डोंट हैव मच ऑफ स्पेस, आप मैक्सिमम 10-12 फीट तक जाते हैं. राइट, वर्टिकल में आपके नहीं है, बट बेसिकली 6x4 सबसे ज्यादा फ्लोर पे यूज होता है. अच्छा, दिस इज सूटेबल फॉर फ्लोर एज वेल? यस यस, हमने जो पहले देखे थे वो भी. राइट, बोथ ऑफ देम लाइक बेसिकली दीज ऑल आर विट्रिफाइड टाइल्स, सो यू कैन यूज देम एनीवेयर ऑन बोथ फ्लोर एंड वॉल. All right, maybe, I mean, my mistake, I totally admit. वो भी जो पहले भी हम देख रहे थे, even those tiles were actually for both the purposes, vertical and horizontal, flooring purpose से थी वो. अच्छा, हाँ, we were asking about the anti-skid है कि नहीं है. ठीक है, we go to the next one now, अगला देखते हैं अभी हम. इसके, wow, this is very nice. Thank you, sir. Huh? So basically इसमें भी वही पैटर्न वाला जो हमने अभी 2x4 की भी बात की थी, सेम वही चीज़ है. एंडलेस डिज़ाइन है जी. आपका पूरा रेशे इसकी जो दिख रहे हैं आपको सब मिलते हुए चलेंगे पूरे. ओके, सो बेसिकली हम ये चाहते हैं कि क्लाइंट को बिल्कुल एक मार्बल का फील आए उसकी टाइल के अंदर. ठीक बात है, वो एक्सपीरियंस हम देना चाहते हैं. डन, एंड दिस इज द नेक्स्ट वन, बिकॉज ग्रे इज इन दीज डेज एवरीबॉडी इज गोइंग फॉर ग्रे एंड ब्राउन. राइट, ओके, ग्रे इज वेरी इन. ओके, आई थिंक दिस इज नेक्स्ट. दिखाइए, ये जो टाइल्स जितने हम देख रहे हैं वो काफ़ी अफोर्डेबल होते हैं कम्पेयर टू इटालियन मार्बल, राइट? अगर प्राइस वाइज इनको कंपेयर करें, अगला दिखाइए, अगर कंपेयर करें प्राइस वाइज तो इटालियन मार्बल बिल्कुल आप कंपेयर ही नहीं कर सकते, क्योंकि आज अगर ये मार्बल हम लेने जाएंगे तो आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग अराउंड 700-800 रुपीज स्क्वायर फीट से स्टार्ट होगा. अच्छा, और ये जो हम 6x4 देख रहे हैं वो आपको अराउंड मतलब 150 से बेसिक रेंज उसका चालू हो जाता है. ठीक है, क्या इनके एप्लीकेशन कॉस्ट की अगर बात करें तो आर दे मोर एक्सपेंसिव टू इंस्टॉल और कंपेयर टू मार्बल? आई थिंक सेम रेंज में आ जाते हैं वो. जो बिग साइज है वो ऑलमोस्ट सेम रेंज आ जाता है, बट इसमें जो गुड पार्ट इज कि आपको कोई भी पॉलिशिंग का इसमें आपका इशू नहीं, एक्सपेंस नहीं आता है, कोई वेस्टेज नहीं होती है. ठीक है, ऑलराइट, सो दीज आर सम ऑफ द टाइल्स नाउ. सो वी स्टार्टेड विद स्मॉल वन एंड देन वी हैव गॉन टू द लार्जर साइड ऑफ द वन. इससे भी बड़े हमारे पास आते हैं? इससे बड़े भी हमारे पास 8x4 भी है. अच्छा, उसमें हम थोड़ा अभी लिमिटेड शेड्स करते हैं, और हमारा एक और शोरूम है जो मैं आपको कभी एक वो भी शोरूम दिखाऊंगा. अच्छा, उस पे हमारा सारा हमने 8x4 का डिस्प्ले कर रखा है. ओके ओके जी, एक सेक्शन और है आपके पास, हमारे व्यूअर्स को बता दें वो जस्ट फॉर देयर इन्फॉर्मेशन इन केस दे आर लुकिंग फॉर. यू हैव अदर काइंड ऑफ टाइल्स एज वेल, लाइक यू हैव फ्लोरिंग प्लैंक टाइल्स, देन यू हैव डैडो टाइल्स, सॉरी स्प्लैश एरिया के लिए जो डिजाइनर टाइल्स भी है ना आपके पास. सो बेसिकली हमारे पास डिजाइनर टाइल्स हमने पिछली बार भी देखी थी, तो आज मैंने इसलिए आपको इतना नहीं दिखाया है जी. बेसिकली हमारे पास वुडन प्लैंक्स हैं, देन वी हैव सम सबवे टाइल्स, वी हैव मॉर्किन टाइल्स, ओके, देन वी हैव सम डैडो टाइल्स, मोजैक्स, इम्पोर्टेड मोजैक्स. सो बेसिकली जो भी आई थिंक टाइल के अंदर आता है हम सब रखने की कोशिश करते हैं यहाँ पे. ठीक है, एंड आज की वीडियो का पूरा द एरिया ऑफ इंटरेस्ट वाज लिमिटेड टू दिस फ्लोरिंग एंड वर्टिकल टाइल. वंस अगेन वी रिपीट दैट बोथ ऑल द टाइल्स व्हाट वी गॉट टू सी नाउ दे आर परफेक्टली सूटेबल फॉर वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल बोथ द पार्ट्स, फीचर वॉल, नॉर्मल वॉल, कॉम्प्लीमेंट, यू कैन यूज देम एनीवेयर, राइट? एंड अगेन वी विल आस्क दिस क्वेश्चन, हमेशा आपसे पूछते हैं, एडहेसिव वर्सेस सीमेंट. You will say adhesive. Obviously, sir. Right? बिल्कुल. You should. I think कि हर जो भी टाइल हम लगाते हैं हमें उसको adhesive से ही लगाना चाहिए. हम लोग यही सजेस्ट करते हैं हर क्लाइंट को. And applicator's skill is important. Sir, I think 50% is tile and 50% is the applicator.
to make it seamless. To make it seamless. Right. Any particular care you believe people should consider after installing our application? As in, I mean, keep them clean, or maybe don't throw things, do not move your furniture. Furniture scratches bhi hote hain. सर आई थिंक जो ग्लॉसी टाइल्स है उसमें थोड़ा बहुत तो आपका स्क्रैचेस आते हैं. अच्छा. सो लाइक बहुत लोग बोलते हैं कि कोई स्क्रैच नहीं आता, कुछ नहीं आता, बट आई थिंक ये ग्लॉसी टाइल्स पर अगर हम ज़्यादा फर्नीचर को मूव करेंगे तो हमेशा आपको उस पर स्क्रैच आएगा. सो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके कोई ऑफिस यूज़ है, या फिर आपके यहाँ पे काफ़ी फर्नीचर का मूवमेंट है, या फिर आपका थोड़ा फुटफॉल हैवी है, तो यू शुड गो फॉर मैट टाइल्स ओनली. ओके, राइट, ठीक है. एंड सिंस वी इंटरेक्ट विद लॉट ऑफ फर्नीचर मैन्युफैक्चरर्स, वी बिलीव देयर शुड बी अ बफर इन द फर्नीचर. नेवर यूज डायरेक्ट मेटल ऑन योर टाइल्स, बिकॉज दिस विल गिव देम अ लॉन्गर लाइफ. ऑल दीज टाइल्स दे आर अवेलेबल फॉर पैन इंडिया डिलीवरी. या पैन इंडिया सर. कितना ऑर्डर करना होगा, मतलब कितना स्क्वायर फीट हमको ऑर्डर करना होगा? सो बेसिकली अभी ऐसा भी कोई भी हमने बाउंड नहीं कर रखा है. अगर जैसे आजकल हम सबवे टाइल्स, मोरक्कन्स, अगर कोई लिमिटेड क्वांटिटी भी है और वहाँ पे इजीली ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है उस सिटी में, सो हम यहाँ से ट्रांसपोर्ट पे इजीली भेज सकते हैं. अच्छा, राइट, ठीक है. जितने प्राइस थे वो सारे टेंटेटिव थे, बाकी चीज़ों के लिए देखें. बिल्कुल, दे कैन डायरेक्टली कॉन्टैक्ट मी. थैंक यू वेरी मच. इट वॉज वंडरफुल मीटिंग यू वंस अगेन. थैंक यू.